हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर उपमा। आज हम बात करेंगे कफ एंड कोल्ड के बारे में। छोटे बच्चों को जनरली बहुत जल्दी जल्दी सर्दी खांसी जुकाम इस मौसम में होता है, तो उसे बचाने के लिए हमें उसे क्या ट्रीटमेंट देना चाहिए एंड सर्दी जुकाम खांसी जब हो जाए तब हमें क्या ट्रीटमेंट देना चाहिए। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी कि होम्योपैथी किस तरह काम करती है। जब भी बच्चों को कफ एंड कोल्ड होता है, उनके चेस्ट में बलगम जमा हो जाता है। जब हम उन्हें होम्योपैथिक ट्रीटमेंट देते हैं तो बलगम चेस्ट में जो बलगम जमा होता है, होम्योपैथी मेडिसिन उसको सुखाने के बजाय उसको बॉडी से रिलीज कर देते हैं। या तो बच्चों के नोज के थ्रू बलगम रिलीज हो जाता है या वो पॉटी के थ्रू उनका बलगम रिलीज हो जाता है। किसी न किसी तरह बॉडी से उनके बलगम को होम्योपैथी मेडिसिन निकाल देती है, जिससे उनका चेस्ट जो है पूरी तरह कफ फ्री हो जाता है और उनको बार बार सर्दी जुकाम होने की संभावनाएं कम होती है, उनकी इम्यूनिटी बूस्ट होती है क्योंकि चेस्ट बिल्कुल क्लियर होता है। इसलिए आप होम्योपैथी मेडिसिन का यूज करें। यदि बच्चे को सर्दी खांसी जुकाम हो गया है तो आप इसमें मैं मेडिसिन मेंशन करूंगी। हेपर सल्फर 30 पोटेंसी, स्पॉन्जिया 30 पोटेंसी, 2-2 ड्रॉप सुबह दोपहर शाम लेंगे, जिससे बच्चे का कफ रिलीज होकर खांसी ठीक हो जाएगी। एक मेडिसिन मैं आपको बताऊंगी, अगर बच्चे को कफ एंड कोल्ड नहीं है तभी भी आप मॉर्निंग में 10 बूंद 2 चम्मच पानी में डाल के आप बच्चे को पिला दीजिए। उससे बच्चे की इम्यूनिटी बूस्ट होगी, बच्चा फंगल इन्फेक्शन से बचा रहेगा, खांसी जुकाम बुखार से बचा रहेगा। स्किन डिजीज से, सर्दियों में जो स्किन डिजीज बहुत जल्दी जल्दी हो जाती है, बच्चों को इचिंग की समस्या हो जाती है, ड्राइनेस की समस्या हो जाती है, उन सबसे बचा रहेगा। तो मेडिसिन है ओसिमम क्यू, ओसिमम कैन क्यू मैं मेंशन करूंगी। वो मेडिसिन आप बच्चों को कोल्ड एंड कफ से बचाने के लिए, उनकी इम्यूनिटी बूस्ट करने के लिए आप 10 ड्रॉप 1 चम्मच या 2 चम्मच पानी में आप एक बार दे दीजिए एंड इट इज सफिशिएंट फॉर प्रिवेंट टू कोल्ड। तो मैं इस वीडियो में ऊपर मेडिसिन नहीं मेंशन करूंगी, आप प्लीज उसका यूज कर सकते हैं। और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिए, इससे छोटे छोटे वीडियोस हम जो डालते हैं वो आपको मिलते हैं। थैंक यू सो मच।